तेरे जैसा यार कहाँ ऐसा याराना। वेलकम टू अनदर ब्लॉग है। आज है हमारी पिकनिक पार्टी फैट जंगल है ना। यस यस। और मेरे साथ में सरकीदार और मेरे साथ में आज मेरे साथ ही छोटे भाई हैं, मतलब है ना। तो सबसे पहले इंट्रोड्यूस कराता हूँ, मेरे साथ जीवी शर्मा। माय नेम इज जितेंद्र कुमार और डिस्ट्रिक्ट मंडी है ना। तो भाई यहाँ तक गाड़ी आती थी, वहाँ गाड़ी पार्क कर दी है। उसके बाद जाएंगे हम पैदल और रात को यहीं पे आज नाइट आउट करेंगे। इसका सारा जो प्रोग्राम है ऑर्गेनाइज कर रहे हैं हमारे राजू भाई। राजू भाई से हेलो। ये देखो भाई राजू भाई अपने कितने मेहनती हैं, कितना सारा सामान कैरी करके रखा है इन्होंने। ये हमारे बड़े भाई साहब हैं, इनके बोलने पर आज हम पिकनिक के लिए बाहर जा रहे हैं। तो नाइट आउट होगा हमारा। नाइट आउट है पूरा हमारा आज। हाँ। और एक अनदर पर्सन है हमारे दिनेश भाई, हेलो। ये देखिए भाई साहब, अभी लकड़ी का भी प्रबंध करना है क्योंकि तो ये देख लो आप जंगल के बीचों बीच। बाकी आगे का अपडेट आपको करते हैं थोड़ी देर में। राजू भाई कितनी दूर चलना है अभी? We are just about to reach. Not so far. लकड़ी उधर ही मिल जाएगी। भाई आराम से। हाँ भाई हम लोग उतर गए यार, मेरा क्या बनेगा। वाह जी वाह। रात को यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए मैंने जैकेट कैरी कर ली है। और भी हमारे 4-5 भाई और आ रहे हैं। तो रात को यहीं महफिल लगी अपनी।
at the flight. It's beautiful. We are hired a new cameraman. Yeah, this is the place. अपना पिकनिक स्पॉट The place we are looking. सारा ही ना वो चकते हुए कुकिंग सेक्शन तैयार है। मेन कुक और शेफ Hello. राजेश कुमार जी। हाँ जी, ये देखो जी देसी जुगाड़। पीतल के राजू भाई एक काम गलत कर दिया हमने, फिर तो मिट्टी लगा देते ना तो ये चलता ही। कोई बात नहीं। उसको लगा देंगे भाई, वो वाली है। और हमारे पवन जी आपको आने में कोई दिक्कत तो नहीं? और हमारे मेन चीज जो है, मेन हमारे जो है देखो डिपार्टमेंट के जो जूनियर है बंटी जी, वो बड़ी फुर्सत से आए हैं। वैसे तो इलेक्शन में बिजी है वो। और ये लोहार नहीं है, शर्मा है। कैसे काटते हैं? हाँ हाँ, बहुत ही अच्छे तरीके से काट रहे हैं। है ना? अवगढ़ भाई नहीं सर, नहीं रेडी? रेडी है जनाब। जल्दी करो भाई। महाराज भाई रेडी हो रहा है अभी, बस लास्ट के 30% बचे हैं इसे कुकिंग में। अच्छा, लास्ट की थी। हाँ लास्ट उसके के बाद 30 मिनट। अच्छा, चलो फिर इधर आ जाओ आप। फोन हाँ जी ज्ञान भाई, हाँ जी, बताओ आप कैसा लग रहा है? इंजॉइंग? यशवंत जी आप बताएं। और बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। पवन भाई आप बताएं। बहुत बहुत अच्छा। इसके सारे ही दांत निकालने हैं, इसको पूरा पेपर वो अपना है नहीं भाई। जैसा यार कहाँ ऐसा याराना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा याराना। तेरे जैसा यार कहाँ ऐसा याराना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा याराना। ओ मेरी जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के बैठा दिया।
नहीं किया 100 बार शुक्रिया 100 बार शुक्रिया 1 बार शुक्रिया 100 बार शुक्रिया तुम सहारा है दोस्तों तुम जैसा सहारा है दोस्तों ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है ऋषु ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों बस बनता है मेरा काम तुम्हारे ही नाम से बनता है मेरा काम तुम्हारे ही काम से होता है मेरा नाम तुम्हारे ही नाम से होता है क्योला पंखड़ियाँ अब सैलड़ियाँ कुछ पी लड़ियाँ नहीं जाने जा रहा ले डोला पंखड़ियाँ लग जा गले कि फिर हसीना हो ना हो शायद फिर सजा